आओ जी, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। चूसी जितनी शक्ल देख रहे हो, मेरी हालत फुल खराब है, तबीयत बहुत ज्यादा खराब है कल रात की। अच्छा, मैं तो मर गया हूँ यार, मेरे तो पेट में इतनी दर्द है। कल रात को बाहर से कुछ खा बैठा हूँ, यकीन करो हालत बुरी हो गई मेरी। अभी मेडिसिन लेके आया हूँ, ये भी मैंने खानी है, तो देखो फिर फर्क पड़ता है या नहीं पड़ता। इतना मेरी तबीयत खराब है, जिसम मेरा फुल दर्द हो रहा है, टूट रहा है यार। आज का जो सीन है यार, वो थंबनेल से तुम लोगों को पता लग गया होगा कि आज हमारे कॉलेज में है बोनफायर। तुम लोगों को पता है कि पहले हमने अपने घर में बोनफायर की थी और अब हमारे कॉलेज में है। जाना तो बनता था ना यार मेरा भी, तो वैसे तबीयत तो खराब है, मगर फिर भी व्लॉग बनाने के लिए यार जाना पड़ना है मुझे, और एंजॉय भी तो करना है। खैर, अभी तक किसी ने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दो, बेल आइकन को भी दबा दो। जैसे कि मैंने कहा था यार, बेल आइकन को दबाओगे तो मेरी हर आने वाली वीडियो आपको जल्दी से आ जाएगी, नोटिफिकेशन आएगा, आप लोग जल्दी से देख लोगे ना। मेडिसिन खाता हूँ अपनी, तो फिर निकलते हैं यार सीधा कॉलेज। तो मुझे पता है यार, मैं जरा भी अच्छा नहीं लग रहा आज। खैर है, कोई बात नहीं यार, मुझे अब मैंने क्या अच्छा बनना, तबीयत मेरी पहले नहीं ठीक है, तो चलते हैं फिर। तभी एक दोस्त को भी उठाना है, दुआ करना लेट ना हो, ठीक है। तो और बस रास्ते में खड़ा हुआ उधर, तो पकड़ते हैं उसको। तो देखो खड़ा हुआ है, आजा भाई आजा, आजा भाई आजा, आ जाओ भाई आ जाओ आ जाओ यार। बस ना वो लेट हो गया, मैं तबीयत बड़ी खराब थी यार, बस। ओके चलें फिर। एक कॉलेज पहुंच गए, देख सकते हो। अभी पार्किंग लगाते हैं, तो अभी चलते हैं अंदर, क्या देखते हैं क्या सीन है। ये तो अंदर भी नहीं जा रहे इधर, क्या रहे लेट हो गई, नहीं लेट भी हो गए हैं यार, हमें जी भी आ रहा है। खाने के अंदर आ जाओ। देख सकते हो यार, प्रोग्राम अभी हमारा स्टार्ट नहीं हुआ, अभी तो आग वगैरह लगाएंगे, मजा आएगा, अभी टाइम है थोड़ा सा। ये मेरे बड़े यार सारे हैं, बड़े अच्छे सारे हैं यार, मेरे सपोर्टर भी हैं। ये प्रोग्राम हमारा जारी होने लगा, आ जाओ भाई आ जाओ।
यार तू मैं के लब लब के आधे घंटे ਦਾ ਤੈਨੂੰ ਲੱਭ ਰਿਹਾ ਯਾਰ। आधे घंटे तक कितने मैं तो नाचना पागल हो गया जी। ਅੱਛਾ जली ना तेरी भी जली। बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो। भाई एंड हो गया, चलते हैं। चलो निकलो निकलो निकलो। प्रोग्राम खत्म हो गया, प्रोग्राम खत्म हो गया। चलो यार चलते हैं यार अभी कुछ खा ले मैं बाम था तुम आए अभी राशि निकलते चला जाओ उधर, आ जाओ उधर। चलो चलते हैं वापस, ठीक है। तो बड़े से लोग कह रहे हैं, ये भी मुझे कह रहा था यार तो उसके आओ यार कुछ खाने भी नहीं चलते हैं, खाने भी नहीं चलते हैं। इस कसम से मुझे पता है कि अभी इस टाइम मेरे पेट का जो हाल है ना, मुझे कुछ मैंने सुबह कुछ भी नहीं खाया, यकीन करो कुछ भी नहीं खाया यार मैंने, और अभी मेरा दिल नहीं कर रहा सुबह कुछ खाने को। तो चलते हैं अभी सीधा घर यार। चल ठीक है भाई, ओके ओके हो गया, ओके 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 ओके। A few moments later. भाई मेरी हालत दोबारा से बुरी हो रही है यार, यकीन करो मैं बता नहीं सकता मेरा जो हाल हो रहा है इस टाइम। वो टांगे दर्द होना शुरू हो गई हैं, नाच नाच के टप टप पे यार टांगे दर्द होना शुरू हो गई हैं। तो और मेरे में हिम्मत नहीं है मैं व्लॉग बनाऊँ। तो इंशाल्लाह जो मेरा वो व्लॉग है ना वो मैं आज रात को या कल सुबह यार अपलोड कर दूंगा। तो अभी तक मेरे चैनल किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दो, या मैं व्लॉग को एंड करता हूँ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट व्लॉग में।